अंदर उसका क्या है देख लीजिए। A very dear friend of mine. So, everyone, can we have a huge round of applause for him? Thank you. So, Richard, let's begin with you. He's also basically this skill is fiction, but yeah, it's inspired by true events, which happened. पहली बार इतने लोग के सामने बोल रहे हैं। आवाज निकलने दीजिए। वर्चिंग द मोनोलॉग। सो आई वाज एट एमिटी लाइक 8 इयर्स बैक एंड समथिंग हैपेंड आई फेल इन लव एंड बेसिकली एंड दिस इज हाउ इट अराइव्ड हियर। सो टू मी दिस बुक इज नॉट समथिंग आई हैव स्टार्टेड राइटिंग एज एन ऑथर। आई डिडंट नो दैट आई शुड इवन राइट अ बुक। To me, this book was, I wanted to give a tribute to the girl who is mentioned in the book. And yeah. Do we have a real name in the book? Sheila. No, she's not here and the real name is not mentioned in the book. I'm looking at all the girls also. Yeah, but she knows everything about it. Yeah. She's the first reader on the book. Oh wow, that is amazing. She should have been here, Richard. She's stuck somewhere. Oh, no problem. Understandable. It's okay. That's why the book is written, because she's always stuck. Wait, I'll come to you. Final word will be yours. Hanji. So Richard, go on. So basically something happened and this is basically a tribute to her and I basically wanted to tell her mom that whatever has happened because of me. So, you will get to know what has happened if you read the book. Is she pregnant? Alright. Yeah. Yes, she has written. Okay, so... I would like to answer that. क्या ना तुम्हारी जनरेशन में जो हो रहा है ना वो वहां पहले नहीं होता था। It's not all about pregnancy, brother. और भी चीजें होती हैं life. Okay, so a life beyond love, right? Richard, and anything else that you want to say? And because there's something I would like to ask the brothers, yeah? So you know what, why don't you take the mic as well, and you. So a life beyond love, what is your take on it? What do you think a life beyond love would be like for you guys? You know, I know you guys talk so much about love and you know, you believe that the love, I mean, world lives on love, so what is your take on it? So, whatever I read quite a portion of the book, I haven't been able to finish it. But I know exactly what it's about. And eventually, that's, I think, the highest state of being
उस वो एक ऐसी स्टेट है जहाँ तक इवेंचुअली हर इंसान को पहुँचना चाहिए, विच इज इट्स लव इज एक्चुअली अबाउट इफ यू रियली लव समबडी इट्स लाइक हाउ इफ आई लव माई डॉटर. सो इट डज नॉट मैटर वट आई वॉन्ट फ्रॉम हर, इट्स अबाउट वट शी वॉन्ट फ्रॉम लाइफ. तो हम बच्चों की तरफ हमारा अनकंडीशनल होता है बिकॉज वट एवर दे वॉन्ट एंड वट एवर इज गुड फॉर देम वी डू फॉर देम, वेदर वी लाइक इट और वी डोंट लाइक इट, इट्स गुड फॉर देम सो वी डू इट. बट जैसे ही एक रोमांटिक कंडीशन होता है उसमें भी try we start expecting and almost go enforce karne lagte hain. So we try to change the person, you want that person to be the way you look at that person and not that the way the person is. So what I love about this is, and not about the book but what he did, is actually if you loved somebody and you realize that this girl is maybe happier being doing something else or being with somebody else, so his that's true love that he wanted, he loved her so he wanted her to be happy and he wanted. सो किसी को खुश देख के जब मेरे को खुशी होती है तो वो सच्चा प्यार होता है. सो ही फॉलोड दैट जर्नी एंड आई ऑनेस्टली लव दैट अबाउट हिम. इज द मोस्ट सिंसियर पर्सन आई एवर मेट इन माय लाइफ, वन ऑफ द मोस्ट बाय द वे. सो इसकी लाइफ बियॉन्ड लव इज लाइफ ऑल अबाउट वर्क. आई डोंट थिंक ही हैज अ लाइफ बियॉन्ड वर्क एनीमोर. सो ही शुड राइट अ बुक सेइंग लाइफ जस्ट टिल वर्क, देयर इज नथिंग बियॉन्ड वर्क, दैट्स व्हाट हिज लाइफ इज. But I love it because he's the one who takes care of us and hamari jo puri backbone hai wo ek chhota packet pada tha wahan. Sure, would love to add. I totally agree to that. Huh, by the way, Richard is such an amazing person. He works so hard, as Mr. Manmeet said, one of the most hardworking person even I have come across in my life. I have absolutely no idea where does he find the time to write this book, conduct this event. Hats off to you, Richard. Hats off. All right, moving to Mr. Harmeet, what do you have to say about it? So so first of all, I would like to congratulate Sir Richard. I will give you a reason why I'm calling him sir, not just to make you all feel happy. I believe that in the British, they when someone achieves a certain pedestal of success, they address you as sir. They give you the title of sir. So at such a young age, with a profession like event business and artist management, if the man has got the courage and has the vision to write a book on love, I think we need to give him that. We need to call him Sir Richard, because not many people who I know are like very intellectually ahead of life, they have even thought of writing a book on love. You know, usually you would write book on your own profession, on your brothers, sisters, or whatever. So, Sir Richard, this is absolutely you deserving. And my personal opinion about this thing, see, I'll tell you what, he just copied my idea. So you mean to say basically the inspiration has come from there, right? Coincidentally, you know what, I'll tell you honestly, coincidentally, I believe in the same. In fact, I've been wanting to write a book in which I've just scribbled down. He's in fact translated my voice recordings of that book. It has certain portions of love in that book. That book is on spirituality, in which one of the 10 commandments that I've written in the book, first is non-judgmental, you should not judge anyone. Second is unconditional love, which is the second commandment of my life, that if I love anyone, if I work with anyone, it is unconditional love, okay? So this book is actually about unconditional love. And the amount of times I think he's fallen in love in that book, I read a few pages. Really? Oh yeah. We can come back to that. I don't know if it's him, it's fiction. He's kept it थोड़ा double meaning रखा भाई ने कि पत समझ में आ नहीं रहा कि इसकी खुद की story है. इसने बहुत अच्छे से घुमाया हम लोगों को. लेकिन I believe कि it's come from his heart and it's beautifully written and the amount of times you've fallen in love. It's I think yeah, आजकल की generation में आकाश जैसे जो लड़के होते हैं who they do fall in love every second day. So come on, let's be honest, Akash. Yes, I have a lot of What I love about Akash is he's one of the most honest man I've met. So, I would sum it up like this, that about Richard. I would like to talk about Richard because book is self-explanatory. You'll read everything about the book and let's keep it to that. Otherwise, aap log kharidoge nahi. So, but I will talk about Richard, that the way he's written this book, I think his nature is like that. He's not just like Manmeet and you know Himani, you said he's always working. Where does he find the time to write the book? And we have never seen that side of him. But actually, how I define love is that love should be inside your heart and soul for everything.
That's what his Richard is all about. His love for his work, his love for his people, for us, the way he gives his life for us day and night. He doesn't sleep when we travel for shows. He doesn't sleep in the night till he makes sure that even a, you know, even a band member's car and his ticket is reaches him at 4 o'clock in the morning. So his love for his work, his love for his girls, his love for his parents who are here, his love for all of you shows that he is one of the most romantic men. And you know, we don't judge a book by the cover. Yeah. I would just like to add one thing. Actually, I would like to correct myself. I think his life is, his actual life is life beyond work. Because work to khatam ho jata hai jab show raat ko khatam ho jata hai. But iski life, so if we actually had a younger brother, I don't think usne bhi humko itna pyar kiya hota hai, itna khyal rakha hota hamara, ki jab hum show khatam karte hain raat ko, do nahi bach jate. To ek choti si, within 1 minute, I'll narrate Ruchir Saxena to you guys, okay? You all should know this. So his life starts at 5:30 in the morning when he calls all of us, including the band members, wakes everybody up. Okay, 6:30 we have to take a flight. He's the first one to reach there. He's the first one to go and sare boarding passes ready lagta hai, and he's calling everybody. I'm missing the point. So when we get down, so jaise gaadi chalti to driver ka phone aata hai. नहीं पहले फोन आता है कि सर ड्राइवर नीचे आ चुके हैं. हम सुबह घर से अपने ही ड्राइवर नीचे हमारे आ चुके हैं, फोन करके बताता है. When we get down, so the driver को कॉल आता है, हाँ भैया निकल गए. So he's calling the driver, checking whether we've left or not. So and this is happening to all, about 10 of us. When we reach there, there's boys there. So like the other day, I reached half an hour earlier. ये वहाँ बैठा हुआ था, वेट कर रहा था. So he quickly said, आपका सर बोर्डिंग पास, and listen, you go. So you everything is ready. हम फिर जाके अपना लॉन्च में बढ़िया खाना नाश्ता वास्ता खाते हैं. फिर उसके बाद फोन आने लगता है, सर गेट बंद हो रहा है, जल्दी आ जाओ. सो व्हेन वी गो देयर, पूरी फ्लाइट जा चुकी है, एक आदमी हाथ जोड़ रहा है, प्लीज दो ये रोज होता है, हफ्ते में, ये महीने में 20 बार होता है कि अब सारे जेट वालों को पता है कि एक आएगा जो पहले तो दूर से दिखेगा ही नहीं, और जब आ जाएगा तो इतना वो फिर वही वो दिखता है, फिर कोई और दिखेगा ही नहीं. सो ही मेक श्योर कि लास्ट कॉल के बाद भी 10 मिनट ये गेट खुलवा के रखता है. फिर हम आते हैं, फिर हम अंदर जाके बैठ जाते हैं. उसके बाद फिर जब हम निकलते हैं तो वैन एयरपोर्ट पे सामान हमारा पूरा इकट्ठा करके कहाँ से पहुँच रहे हैं, उसके बाद होटल पहुँच रहे हैं, हम गाड़ी में बैठते हैं, हमारे रूम की चाबी हमारे हाथ में आ जाती है. सर ये आपकी रूम की चाबी है, दिस इज वेयर टू चेक इन. हम रूम में जाते हैं, सब कुछ उसके सारा कुछ ऑर्गेनाइज. उसके बाद सबका मैसेज आता था कौन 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 से कमरे में है. उसके बाद आ जाएगा कि आप साउंड चेक इतने बजे, शो इतने बजे, फिर आएगा 7 बजे की सर गाड़ी आ गई नीचे, गाड़ी में बैठ जाएंगे, सर निकले कि नहीं निकले, वहाँ पहुँचे. अभी अब ये तो हो गया मैनेजमेंट, अब आर्टिस्ट इसका जिंदा हो जाता है. उसके बाद फिर हम जब वहाँ शो में पहुँचते हैं तो रिसीव भी ये कर रहा है. उसके बाद एक पीयूष के साथ ही हमारा पूरे माइकिंग ये करता है. उसके बाद जाके वहाँ पे हमारी प्ले करेगा एवी. उसके बाद फिर ये डीजे बन जाता है, फिर हमारे सारे ट्रैक्स ही प्ले करेगा. उसके बाद सिर्फ इसमें डीजे नहीं है, फिर ये बैकअप सिंगर भी, क्योंकि इसने माइक लगाया हुआ है, और जहाँ पे भी बेबी मैं सुन नहीं दी कलाइयाँ में तू बड़ी जच्चे The course. He is the course. Okay. He is the course. Okay. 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 Okay
ड्राइवर तैयार है और कौन हमको लेके जाने वाला है। फिर हम जब होटल में पहुंचते हैं तो उसके बाद वो हम होटल में पहुंच रहे तो मैसेज आया हुआ सर 5 o'clock ये ड्राइवर है, इसका मोबाइल नंबर है, ये रेडी रहेगा, आपको इसको लेके जाना है। उसके बाद हम जब सुबह उठते हैं तो कॉल इसकी आती है 5 बजे, सर उठ जाओ उठ जाओ उठ जाओ। मैंने कहा भाई इतना तो बीवी ने नहीं कभी ध्यान दिया, कब कर रहा है। उसके बाद हम जब नीचे आते हैं तो फिर ड्राइवर को सर निकल गए, फिर हम पहुंचते तो ये एयरपोर्ट पे खड़ा फिर से बोर्डिंग पास। सो दैट इज रिचर्ड सक्सेना इन द इवेंट लाइन इन दिस कंट्री। आई एम टेलिंग यू देयर इज नोबडी लाइक हिम, ही इज द बेस्ट इन दिस बिजनेस। Comes from a person who's been in the industry, who's been in this world for 20 years. 20 years now. Yeah. Yeah. So I think very soon we will need a book about Ruchir, a man with many lives. Oh yeah. okay. So now, after all this, let's open the book and show it to the world, Ruchir, and the Meet Bros. I request you to kindly do the honor. हाँ जी प्लीज, आई रिक्वेस्ट सुदेश जी, कुमार पाजी, खुशबू, ऑफ कोर्स रुचिर्स मॉम, प्लीज आप लोग भी सामने आ जाइए। आइए आ जाओ।
प्लीज आप यही आकाश आप भाई जो फोटोग्राफर बना हुआ है सब मल्टीटास्किंग कर दिया आ जाओ भाई आ जाओ कम कम किताब देखो मैं एक बात बोलूं जिंदगी का एक चैप्टर होता है इन्होंने लिखा है अ लाइफ बियॉन्ड लव एक पहले चैप्टर होता है जो लाइफ लव बियॉन्ड लाइफ जब दोनों राजी होते हैं तो पहला सेगमेंट चलता है जब दूसरा राजी नहीं होता तो ये सेगमेंट चलता है और कितनी उम्र होगी आपकी हाँ ये 25 साल तक आदमी लफ्ज उड़ाता फिरता है उसको लफ्ज इधर से उधर उड़ाता फिरता है फिर एक उम्र आती है जब कुछ दर्द मिलता है तो उसे मेटना शुरू कर देता है और ये किताब मुझे तो डेफिनेटली लगती है आपका ही एक जिंदगी का हिस्सा है अगर हिस्सा नहीं होती आप कभी किताब नहीं लिखते क्या बात रुचिर जी के लिए पहले एक बार जरूर मैं बहुत खुश हूँ आज ये बुक सोचना भी बड़ा मुश्किल काम है सोचता ही नहीं बंदा बड़ा बोर हो जाता है यार बुक बुक लिखना कितना मुश्किल काम है और यहाँ पे मैं दावे के साथ कहता हूँ इतनी बुक्स पढ़ी हुई हैं ये बिल्कुल अलग है क्योंकि ये यहाँ पढ़ी अलग ही है और इस हाइट तक पहुँचना बड़ा मुश्किल काम है तो मैं नहीं आपने सब बता दिया कई बातें इन्होंने छुपाई हैं जो हिंदी बोली थी ना मेरे को देखे बोली सब इंग्लिश में पहले चला was reading the newspaper was this English thanks for to you तो मेरे को देखा तो मैं क्योंकि ये जो करता है मैं और पाजी इधर देखो ये ना बता रहे हैं अपने के हमारे पास क्या क्या है वो बता रहे हैं ये हमारी चश्मे उधर मोबाइल्स और हमारे सूट हमारी अंगूठियां ये सब तो बता रहे हैं और भी हैं ये नहीं सिर्फ चश्मे बड़ा समय रहा था हाँ और ये वाकई जो मुझे जितना समझ आया लव लव ही आया मुझे और कुछ इंग्लिश भी करना नहीं पर फिर भी जो आपने हिंदी में भाजी समझाया कि थोड़ा कि वाकई कुछ तो है ऐसे तो लिख नहीं सकते हम दुआ करते हैं कि जितनी मेहनत जिसके लिए ये एक बुक उसके पास पहुंच जाए क्योंकि अंदर से तो यही होता है ना कि तीसरी ये मेरा मैसेज पहुंच जाए तो आप सोचो कि ये कुमार साहब कहते हैं कि इनका जरूर कुछ दिल में सच है अपने सच लिखा है तो कहीं ना कहीं कोई है तो इनके कितने होंगे कितने गाने लिखे हैं ये ऐसे तो होता नहीं कोई किताब नहीं लिखी मैंने आपने किताबें लिखने वाले बना दिए कहीं हम इनके गाने गाते हैं इन्होंने हर तरह के गाने लिखे हैं आपने देखे हैं कि इनकी वजह से मैं पहले तो मुंबई में रहता था तो मैं अमृतसर बच्चे बाहर रहते थे मैं अभी अमृतसर जाता हूँ बच्चों के पास इनके गाने ही ऐसे हैं मैं डरा दिए मेरे को डैडी मम्मी है नहीं घर पे पिछले कमरे में तो मैं क्या भी वहाँ जाओ बच्चों के पास मैंने तो कमरे तोड़वा दिए पिछले इन्होंने हर तरीके के गाने लिखे स्टेमिने भी गाने लिखे हैं कि तेनों इतना मैं प्यार करा तो फल विच 100 बार करा ये आप ही लिख सकते हो आप समझते हैं स्टेमिना जो है एक राइटर का सोच तो मैं हमारे जसवंत जी बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं मेरे साथ अचानक ही हमको मौका मिला और ये चीज़ मैं खोना नहीं चाहता था ये आपका प्यार है ये हमारी पार्टनर है हमने बहुत काम किया है और ये बुक आपकी बहुत सुपर डुपर हिट हो और मतलब सब पढ़ें इसको वाकई मुझे ये लगा प्यार है प्यार हर किसी के लिए होता है प्यार सिर्फ एक के लिए नहीं होता बच्चे के लिए भी होता है वाइफ के लिए भी होता है फिर वाइफ के लिए होता है सिर्फ वाइफ के लिए होता है तो बाकी जो है ये समझने की बात है कि आप कहीं भी इस चीज़ को ले जाओ थैंक यू सो मच गॉड ब्लेस यू आप ऐसे ही बुक लिखते रहें और इनका साथ नहीं छोड़ना वो भी जरूरी है चश्मे बॉडी पास ये मतलब कुछ हो जाए इन्हें मैं कभी नहीं छोड़ूंगा ये सब मेरे बड़े भाई जैसे हैं ये पैसे कमाने के लिए आया आप इतने लोग हम लोग इकट्ठा हुए इसलिए कि इसने कमाया होगा ना हमें वरना इस तरह से कोई आता भी नहीं खड़ा होने के लिए इसकी कमाई है कि हम लोग के साथ खड़े और इसकी अच्छी बात है पहले मैं गाने को छोड़ देता था ये मुझे भी मैनेज करते हैं तो संभाल लेते हैं ये लोग ये बिना पूछे एडवांस उठा लेता है और मैं कहता हूँ अब गाना लिखना पड़ेगा आपको मुझे नहीं आपको लिखना पड़ेगा आप गाना ये ऐसी शरारतें करने लगे हैं हमारे तो पहले से 4 पैसे ज़्यादा भी आ रहे हैं लेकिन लम्बा लम्बा इसको भी हम कमा रहे साथ हम ऐसा कभी कभी होता है पूरे शहर में कि किसी को हम जाने नहीं देना चाहते अफोर्ड ही नहीं कर सकते
ये उसमें से खाते हैं, तो हम कभी चाहेंगे नहीं चाहे। और अभी इनके मम्मी यहाँ पे है, आई थिंक उनको माइक दिया जाएगा। हम लोग एक चीज कहना चाहूंगा कि हम लोग ने लाइफ में जो भी एज अ ब्रांड मीट ब्रोस हमने जो भी कमाया और चाहे बेबी डॉल चीजें लगाई है जो भी है, लेकिन रोचित हमारी वन ऑफ द बेस्ट कमाई है हमारी लाइफ की। We feel very rich. We feel very rich to have him in our life. Are you saying he's the best kalai? Yeah. What? Which Judy did you buy? Very best kalai. Yeah. Mummy, आप बोलिए चीज़। आप इधर ही सेंटर। आप इधर ही खड़ा हो। आप बारे में क्या बताऊँ? What is true sense? From very first, which I remember, when he was 2 or 3 years. He wrote a letter to his grandpa, and he has still like he is having, even he is writing the poem when he was 3 or 4 years. He was writing it. So I was knowing that he can do something, and when he said that I am going to write a novel, I said, "Can you?" Yes, I will. And because he wrote the novel almost only one chapter was left for 7 years. And rest was completed in his college life. And every friend of his is knowing about that novel. And they all are very happy that now he has completed his novel. Because it was supposed to be published 7 years back when he was studying. But he didn't complete it. Yeah, I will think I am not able to complete it. What should I write? What should I do? But for this also he is having one inspiration, that one of his friends. She wrote one novel. Her book was published. So then he was having the competition that when she has written by the inspiration of mine. The cat out of the bag. इसकी ला competition. हाँ. कि मतलब she heard about that she is writing a novel and he has not yet completed. Then she said कि okay I am going to publish, and she published her novel. He said. She can publish and I am better than her, why can I not complete my novel? Then he completed in last 3-4 months and then he went. And he was sending his book to many authors, many publishers. But he was not finalizing it. I said, when everyone is liking your novel, and why you're not, no, I will do it, but I am not able to complete it. I will, whenever I will finish that book. Now he has and I feel that he will continue with the more novels. Wow, that's amazing. I'm sure. He'll come up with the second part, what happens. अपने बारे में लिखना है यार इसमें थोड़ा सा. Yeah, yeah, Akash, please. A Akash. I got it. Actually, guys, I'm going to make it kind of short for you. When I met the Meat Bros first, this guy named Richard came, and I looked at him, I was like, oh my God, dude, what is he going to do? He's been with these guys for the longest time. He's the hardest worker. I had a show with the Meat Bros a very long time ago. He picked me up at Ujjain, that's where he stayed. उसने मुझे गरम गरम पोहे खिलाए, जलेबी, उसे गली में क्रिकेट खिलाया, उसने मुझे बॉलिंग भी दी. नहीं मम्मी ने नहीं खिलाए थे, रुचि ने खिलाया था. और क्योंकि हम लोग बाहर खाए थे, और फिर इसने मुझे बॉलिंग भी किया, उसने मुझे आउट भी किया. एंड जब भी इसने मुझे आउट किया, मैं जानता था ये लड़का यार ये विनर है, चैंपियन जस्ट लाइक एवरीबॉडी. एंड आई ऑलवेज न्यू ही वाज गोना बी द हार्डेस्ट वर्कर. एंड यू नो व्हाट, जब भी रुचि सोता है, क्योंकि मैं इसे घर पर गया हूँ, इसको आप उठा नहीं पाते हो क्योंकि इतने थके आते हैं. He works so hard day in day out. I also wish Beat Bros ke baad wo story hamari baad mein ki mera ho jayega. You know, but Ruchi, I love you. God bless your life beyond love. And one last thing, jo bhi ladki iske saath pyar ya mohabbat mein aayegi, you're gonna be the luckiest girl, because if he can love the brother so much, he will love his wife even more than that. That's true. We love you, Ruchi. Okay. वैसे कहावत है हिंदी में कि हाथी के पाँव में सबका पाँव, इतने बड़े बड़े लोगों ने बोल दिया तो मेरा बोलना तो वैसे बनता नहीं, लेकिन यहाँ तक लव की बात है तो इंग्लिश में कहावत है लव बिगेस्ट लव. जैसे कुमार भाई ने बोला कि ये सिर्फ प्यार की बदौलत इतनी बड़ी हस्तियां यहाँ पर खड़ी हैं, क्योंकि ये कमाई है शहर में. काम हो तो नाम बनता है, नाम के कारण काम नहीं बनता. तो जोरदार ताड़ियां, मैं सर बोलूँगा सर के लिए, क्योंकि इनकी सादगी ही ये बता रही है कि ये कितने बड़े गुण के मालिक हैं. और जहाँ तक लव की बात है,
आजकल वैसे भी नई जनरेशन की बात है कि प्यार सिर्फ दो ही जगह मिलता है, या शाहरुख की फिल्मों में या किताबों में। तो ये किताब लिखी हुई है, तो वैसे लहरी पाजी, क्योंकि लहरी पाजी इनको बड़ा प्यार करता है और मैं लहरी पाजी को बड़ा प्यार करता हूँ, तो मैं इस वजह से यहाँ पे खड़ा हूँ। तो हम लोग कॉमेडी की वजह से जाने जाते हैं, और वैसे भी जहाँ से हम बिलोंग करते हैं वो पंजाब है। जितने भी दुनिया में बड़े बड़े प्यार करने वाले हुए हैं, कुमार पाजी जानते हैं, सब वहीं से हुए हैं। हीर रांझा, सस्सी कुन्नू, सोनी महिवाल, बाबा राम रीम हनीप्रीत दिया हुआ। तो सब इश्क वालों को समर्पित। तो मैं तो इतना जानता हूँ कि गुरबाणी में लिखा है कि जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभु पायो। तो ये प्यार की बदौलत ही सब लोग खड़े हैं। जिसने भी प्यार किया है वही ये चीज़ समझ सकता है, और प्यार के सिवा कुछ नहीं है। और ये प्यार पाजी को समर्पित, और जितने जो भी इन्होंने यहाँ पे लिखा है मैं ज़रूर पढ़ूंगा इसको, और आप लोग भी पढ़िए। क्योंकि क्या है कि किसी ने कहा है कि पढ़ना है तो इंसानों को पढ़ो, वहाँ लिखा होता है किताबों से ज़्यादा। तो इनका चेहरा बता रहा है कि आने वाले ज़माने में बहुत सारी किताबें लिखने वाले हैं, इसलिए ये मौका ना गंवाएं इसको पढ़ने का। हम कह सकते हैं कि पहली किताब हमने पढ़ी थी। थैंक यू सो मच। ये बहुत अच्छी मिमिक्री करते हैं, हम बड़े फैन हैं इनके। एक बार दारा सिंह जी मुबारकबाद दे रहे हैं अपने हाथ में। भैया ऐसी वाणी बोलिए कि सबसे झगड़ा होए, लेकिन उससे झगड़ा ना करें जो आपसे तगड़ा होए। भाई काका मैं बड़ा खुश हूँ तुम्हारी किताब, ऐसे तो मेरा किताब हिंदी में थोड़ा टाइट है। लहरी पाजी ने मुझे एक बार कहा कि दारा जी आप इतने बड़े अमीर आदमी हैं लेकिन आप हिंदी फिल्मों में पंजाबी मिक्स करते रहते हो। मैंने कहा उल्लू के पठे, क्योंकि प्यार है हमारा बोल देते हैं। क्योंकि मैंने कहा भी मैंने दूजी क्लास में भी अंग्रेजी का ऐसे लिखा था, सुन लो नहीं यकीन आता था। बांस देर वाजे लोमड़ी, शीवाद मेरी हंगरी, शीवाद मेरे खेतों में आई, आई बात क्या कटने शीवाद आकड़ पाई, भाई आई से निकल बार, शी से नहीं निकलना, आई बात ने डंडा मारा शीवाद मर गई। मॉरल मॉरल भी है, लोमड़ी मेरे खेतों में क्यों आई, ना आती ना जान से जाती। जय श्री राम। Another big fan of Sir Richard is his friend Tapsi. Can we keep please have you here, because ne kuch bahut pyar se likha hai, and she's a one of the nicest innocent girl I know. Police ka naam hi humne Poli rakha, ye bhi bahut jaldi ab dekhoge. Ha, Bamdi Goli star, bahut jaldi star. Good evening ladies and gentlemen. और मैं यहाँ जस्ट बैठी थी एंड मैंने देखा कि हमेशा मैं क्रॉसवर्ड आई हूँ बुक्स खरीदने, ये वो, बट बींग अ पार्ट ऑफ मी ब्रदर्स एंड आई मेट रिचर्ड ओवर देयर, और मैं उसकी बुक लॉन्च पे आई हूँ, सो इट रियली मेक्स मी फील सो वाइवेशियस, सो प्रिविलेज, सो थैंक यू रिचर्ड फॉर हैविंग मी हियर। और जस्ट मैंने बैठ के एक लाइफ बियॉन्ड लव पे कुछ शायरियाँ लिखी है। तो जस्ट एक लड़की ने प्यार से देखा तुम्हें, दिया एक लुक, कैसे हो गए तुम उसके साथ हुक, और क्या बात है तुमने लिख दी एक बुक। एक और एक लड़की ने प्यार से देखा और तुम्हें दिया एक लुक, कैसे हो गए तुम उसके साथ हुक, क्या बात है तुमने लिख दी उस पे एक बुक। This goes as a promotional video. प्यार अंधा है, पागल बनाने का धंधा है, इश्क भला ही गंदा है, बट रुचिर तू उसमें पढ़ने वाला एक अल्लाह का बंदा है। प्यार प्यार इश्क मोहब्बत धोखा है, प्यार इश्क मोहब्बत धोखा है, पर गिर के संभलने वाले वही बेटा सही मौका है। और एंड में मैं इतना ही कहना चाहूंगी रुचिर कि आई जस्ट बाल अच्छे हो जाएं इसलिए हम लगाते हैं डफ, और बुक अच्छी अच्छी लिख जाए तो हम लिखते हैं लाइफ बियॉन्ड लव। और जैसे मेरे हरमीत सर बोलते हैं कि वन लाइनर, तो रुचिर तुम्हारा सबका वक्त आता है बट मैं चाहती हूँ तुम्हारा जमाना है। बहुत अच्छा, इसको एक इसे बोला मेरे को असिस्ट करना है, तो मैंने इसको दो लाइन थी अभी तक कंप्लीट नहीं किए इसने। ये दिल दिल की बातें मर्जी की बातें लिख रही है। मैं कहा ये प्रोफेशनल काम है, इसमें इमोशनल नहीं चाहिए, प्रोफेशनलिज्म चाहिए थोड़ा सा। शायरी नहीं चाहिए बिल्कुल भी, कट टू कट बात चाहिए। ये आदमी वो काम कर सकता जो लिख रहे हो, वही गाना लिखना है। एक चार लाने में गाता हूँ उनके लिए, फ्रेंडशिप पे गाना लिखा था मैंने आप सबके लिए।
आजा लड़े फिर खिलौनों के लिए, तू जीते मैं हार जाऊं, आजा करें फिर वही शरारते, मैं मार दिखाऊं। अच्छा ये इसके बाद जो लाइन है, अगर पंजाब से नहीं होते तो कभी लिख नहीं पाता ये लाइन। मीठी सी वो, सुर नीचे से लिया था इसको मैंने, तेज गाना था। मीठी सी वो गाली तेरी सुनने को तैयार हूँ मैं, क्या बात। ये 24 घंटे एक्टिव रहता है, अगर हम स्टूडियो में कोई काम कर रहे हैं, हमें एक्शन चाहिए तो एक्शन बन जाता है, रिएक्शन चाहिए तो रिएक्शन बन जाता है, गाने को बोल दो रेडी है, डांस करने को बोलो रेडी है, मतलब कुछ ऐसा नहीं, झिझक नहीं कि नोन है इसके मुंह पे, नो कभी सुनी नहीं है मैंने। मेरे को लगता है ये यस फैक्टर से बना। गॉड ब्लेस यू, आपकी किताब बुलंद हो, और मुझे लगता है जितने लोग होते हैं तो मंगवा ही लेंगे ना, एक बुक ही तो है लाइफ में, लेकिन जिंदगी लिखी हुई है बंदे ने। और मिस्टर रंजन कहीं जा सकते नहीं थे आज, आज चले गए, आधे आधे आए हो आधे नहीं आए ना, आधा फंक्शन हो गया। घर से निकलते रास्ते गलत मिल जाते आपको कैसे? अच्छा मीत ब्रोज अंजन पहले तीनों एक साथ बेबी डॉल चुट्टे के लिए हम लोगों ने चारों ने गाने बनाए हैं। अभी ये थोड़ा सा ये फासला है थोड़ा सा बस इनमें, अब बंद रहा लेकिन फिर भी साथ हैं, एक दूसरे से हेल्प करते हैं आगे बढ़ते हैं। नहीं है सर, अंजन आप रुचिर को तो जानते हैं। हाँ जी, ये रुचिर मानते भी हैं कि नहीं? हाँ मानते हैं, इसलिए बोलो। इसकी 3-4-5 साल की मेहनत मैंने करती है, 7 years ना। हाँ तो हाँ ये सर, फर्स्ट ड्राफ्ट से ये मेरे को बताता था कि मैं कुछ लिख रहा हूँ तो चेतन भगत तो यही है, हमारे हमारे घर पर ही है। तो कांग्रेचुलेशंस और बहुत बहुत शुभकामनाएं तुम्हारी ये बुक फाड़ दे। Alright, I think I think it's about time now. Let us just have a look at the book. So Ruchir, please, Ruchir, Meet Brothers and everyone else, I request you to kindly launch the book Find Love, written by Ruchir Saxena. Mobile. सर राजीव जी आए, जितने कनेक्टेड लोग आओ ना, देखो जगह देख के क्या करेंगे। हमने पढ़नी है, मैंने लिखी, पढ़नी हमें पड़ेगी। कैन वी डू इट नाउ? जो भी चीज़ दिल से लिखी गई हो, जो चीज़ अपनी रूह से निकली हो और एक सच्चे इंसान से निकली हो, तो अपनी पूरी शिद्दत से, मतलब हम तो मीत ब्रदर्स आज आए इसलिए हैं क्योंकि हम ये वाउच कर सकते हैं, हम गारंटी दे सकते हैं कि ये वन ऑफ द मोस्ट ऑनेस्ट, हार्ड वर्किंग और सिंसियर आदमी है। तो जो चीज़ ऐसी रूह से निकली हो और प्यार से निकली हो, वो एक बहुत बड़ा मैसेज है दुनिया के लिए और सबको जाके बुक पढ़नी चाहिए, बिकॉज कहीं ना कहीं कुछ ऐसा सीखने को मिलेगा जो आपको किसी और किताब में नहीं मिलेगा, ये हमारा मानना है।
बिकॉज भाई ने बहुत दिल से लिखा है और एट अ यंग एज इन अ वेरी डिफरेंट प्रोफेशन, तो बहुत अलग चीज़ें हैं इसके अंदर, कॉम्बिनेशन बहुत अलग है. रुचिर का जो बैकग्राउंड है, जो काम कर रहा है, उसका जो पर्सनल एक्सपीरियंस है और इसकी जो सिंसियरिटी है, वो सब मिल मिला के इस किताब के अंदर एक फिक्शनल स्टोरी है लेकिन इसके अंदर बहुत रिलेटेबल स्टोरी है. देखिए आज के जो एक हर ज़माने के साथ सोच विचार बदल जाता है और रहन सहन का तरीका बदल जाता है, तो जो हम जिस एरा में हम चल रहे हैं, इस एरा में सब कुछ बहुत पर्सनल हो गया है. हर आदमी के पास अपना मोबाइल है, हर आदमी की उसके अंदर उसकी ज़िंदगी है, तो आप दूसरों के बारे में सोचने का टाइम नहीं है. तो ये जो बुक है ये आज के ज़माने के लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये आज से 10 साल पुराना इमोशन है जब एक अनकंडीशनल लव जैसी चीज़ हुआ करती थी. तो आज भी है उसको, ये जब आदमी बुक पढ़ेगा तो उसको रियलाइज़ होगा कि किसी दूसरे की खुशी के लिए कुछ करने में जो खुशी मिलती है उससे बड़ी कोई खुशी नहीं है. तो ये बहुत अच्छी एक गाइडलाइन है फॉर एवरी रिलेशनशिप. एक जो हम लोग बहुत सारे लोग हैं जो गूगल करते हैं, जो अखबारों में पढ़ते हैं, रिलेशनशिप के ऊपर कोई कॉलम आता है जब कोई बड़ा आदमी लिखता है कि रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है तो ऐसा करो वैसा करो, ये बुक पढ़ोगे तो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम ही नहीं आएगी क्योंकि आपको समझ में आ जाएगा कि रिलेशनशिप इज़ नथिंग एल्स बट लविंग समबडी अनकंडीशनली. सो हम इसलिए आए क्योंकि ये किताब बहुत ऑनेस्ट है और बहुत करेक्ट है, हमने पढ़ी है, इसलिए बता रहे हैं कि इट्स वन ऑफ द बेस्ट बुक्स. ओपन होते ही अमेजोन पे तो सोल्ड आउट हो गई थी. सो यू ऑल हैव टू गो रीड दिस और जितने जितने लोगों को प्यार से कोई लेना देना है दे हैव टू रीड दिस बुक कॉल्ड, इट्स कॉल्ड अ लाइफ बियॉन्ड लव एंड इट्स वन ऑफ द मोस्ट ऑनेस्ट बुक्स ऑन रिलेशनशिप्स एंड लव दैट यू कैन एवर रीड. एंड गर्ल्स यू गोना लव इट क्योंकि ऐसे लड़के आजकल मिलते ही नहीं. सो दिस इज अबाउट अ बॉय हु इज ऑनेस्ट एंड हु वेंट ऑल द वे टू द अदर साइड for a girl to give her what she wanted. So all the girls you must read it and all the boys you should read it to please your girls. Bit Rose के लिए ये हम बोल सकते हैं रेचल की दूसरी लाइफ जानने का मौका होगा इस बुक के थ्रू, उनके सेकंड ये बोल सकते हैं. बिल्कुल, बिकॉज जैसे मैंने बोला कि इस बुक में हमें बहुत सीखने को मिला कि कैसे एक प्यार के अंदर कोई डेफिनेशन नहीं होती, कोई रूल्स नहीं होता. प्यार के अंदर वही सच होता है जो आपके दिल को लगता है और अपने दिल की आवाज़ सुननी चाहिए. तो इसके अंदर हमें तो यही सीखने को मिला कि अनकंडीशनल लव करो और जैसे ही जहाँ पे एक्सपेक्टेशन आ जाते हैं वैसे ही वहाँ से प्रॉब्लम शुरू हो जाती है. तो कहना आसान है, करना मुश्किल है, लेकिन जो माउंट एवरेस्ट चढ़ना भी मुश्किल है, सक्सेस भी मुश्किल है, लेकिन अगर आपने कर लिया उसके बाद जन्नत हासिल होती है. देयर इज़ लव बियॉन्ड लाइफ बियॉन्ड लव. आपको अगर जन्नत हासिल करनी है इश्क में तो इट हैज़ टू बी अनकंडीशनल. वही हमने सीखा है, दैट इज़ व्हाट दिस बुक इज़ ऑल अबाउट, दैट इज़ व्हाट सर रुचिर इज़ ऑल अबाउट. मतलब शी इंस्पायर्ड बाय टू राइट समथिंग वेरी मच. इट्स वैसे तो बहुत फिक्शन है बट सम इंस्टेंसेस आर देयर व्हिच आर इंस्पायर्ड बाय दोस इवेंट्स दैट आर हैपनिंग इन बैकग्राउंड. इट टेक मी 7 years टू राइट दिस बुक एंड नाउ आई एम हैप्पी दैट इट हैज फाइनली कम. आओ भाई, आप प्लीज आपको तो मीडिया चाहेंगे सर क्योंकि इनकी पूरी जिंदगी आप जानते हैं, ये बोल सकते हैं सर. आप ये बुक देखोगे ना, सबसे पहला नाम जो मैंने थैंक्स मेंशन किया वो यही है. एंड या एंड आई वुड रियली लव टू राइट नॉन फिक्शन बुक एंड ऑब्वियसली एज यू टोल्ड कि मैं इन्हें असिस्ट कर रहा हूँ एक टेक्नो, आई रियली वांट टू फिनिश दैट. इनफैक्ट मैं इन्हें बोल रहा हूँ कि दैट यू गिव इट टू मी, आई विल थैंक्स पब्लिशर्स एंड ऑल दैट, आई रियली वांट टू टेक केयर ऑफ आपने इतना अच्छा सब बताया है वो भी इंग्लिश में. मैं तो बस यही करूँगा कि फटाफट अभी मैं बुक खरीदूँ यहाँ से. यहाँ होगी ना प्लीज़, तो सब सुन लो, रिलीज हो चुकी है. और ये आप सब ऑडियंस को बोल रहा हूँ जो न्यूज़ सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो ये आपके लिए लिखी है और आपने लेनी भी है, इसको पढ़ना भी है और इस पर अमल भी करना है, मतलब प्यार भी करना है. और लेकिन ऐसे प्यार करना है जिन्हें जैसे इन्होंने बताया, वो प्यार नहीं करना मतलब भला, ये है एक अच्छा प्यार. और मुझे भी टाइम पे मिल जाती कहीं तो सुबह में तो काम आती, चलो कोई बात नहीं. लेकिन थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू, इसी तरह तरक्की करते रहे बस. और एक बात और कहना चाहूँगा कि हर इंसान की रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं अप एंड डाउन रहता है, कॉम्प्लिकेशन रहती है, कई बार बहुत बड़ी बड़ी कॉम्प्लिकेशन रहती है और समझ नहीं आता कि हम कैसे करें. बिकॉज हर जगह डॉक्टर्स तो हैं और हर जगह लॉयर्स भी हैं, हर जगह पुलिस भी है, साइंटिस्ट भी हैं,
लेकिन लव का डॉक्टर जो कहते हैं या लव का एक कंसल्टेंट या रिलेशन जो कहते हैं हिंदुस्तान में अभी ज़्यादा है नहीं, ना ऑलमोस्ट ना के बराबर है। तो कहाँ ढूंढने आप सोल्यूशन अपने प्रॉब्लम्स का? हर आदमी जो इंटरव्यू देख रहा होगा सोच रहा होगा यार कि थोड़ी बहुत जो भी प्रॉब्लम है मैं उसको भी सॉल्व करना चाहता हूँ, क्योंकि अगर लव की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो आप काम में तो झंडे गाड़ देते हो। आप लोग इंटरव्यू लेने में मस्त हो, कैमरा वाले भैया जो कैमरा है उसमें उनको मज़ा आता है लेने में, लेकिन अगर टेंशन चल रही हो कि घर पर गर्लफ्रेंड या बीवी से झगड़ा चल रहा है, प्रॉब्लम चल रही है, तो आदमी का पूरा संतुलन बिगड़ जाता है। तो क्योंकि यहाँ कंसल्टेंट नहीं है, क्योंकि यहाँ डॉक्टर नहीं है, तो उसके लिए लाइफ बियॉन्ड लव है। और इसके अंदर इन्होंने कोई सोल्यूशन ऐसा नहीं दिया है कि लव के क्या प्रॉब्लम्स के क्या सोल्यूशन है, इन्होंने एक ही सोल्यूशन दिया है और उसी वो सोल्यूशन वो ऐसी टैबलेट है जिससे सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। दैट इज लाइफ, हाँ रामबाण, लाइफ बियॉन्ड लव विच इज अनकंडीशनल लव, अनकंडीशनल लव एंड विदाउट एक्सपेक्टेशन। अगर आप करोगे तो आप रियलाइज करोगे अरे वाह, मैंने तो कुछ एक्सपेक्ट ही नहीं करा अपनी गर्लफ्रेंड से और यू नो बीवी से, और मैंने सिर्फ उसके लिए करा ही करा है ज़िंदगी में। तो जब आप सिर्फ करोगे कुछ एक्सपेक्ट नहीं करोगे तो कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। लास्ट टू क्वेश्चंस, वैलेंटाइन वीक चल रहा है तो ये बुक लॉन्च होने का सही वक्त हम ये बोल सकते हैं इस बुक के लिए? और दूसरा एक सॉन्ग हो जाए आप तीनों से मिलके रेशल के लिए, एक साथ भाजी भी अच्छा गाते हैं और ये हमारे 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 स्टाइल में बेबी डॉग आएंगे हमारे, हम तो गाते रहते हैं आज भाजी से हम सुन कुछ सुनते हैं। यस भाजी, जगराता स्टाइल में से कुछ सुना सर बेबी डॉग वाले कुछ। हमारे जगजीत सिंह जी को अगर गाना मिल जाता बेबी डॉल, क्या बात है। शुरू पहले आप गाएंगे असली वाला, फिर मैं जगजीत सिंह। सुन सुन पटोले लखा ए तकदियां रेंदियां अखा, मैं की दसा अपनी वे ए चन करदा है तरीफा, हुस्न ते कोने कोने ये दुनिया पित्तल दी, ये दुनिया पित्तल दी, ओ बेबी डॉल मैं सोने। क्या बात है, हमारे जगजीत सिंह जी उनके जैसे कलाकार हो नहीं सकते, माहौल भी अच्छा है, प्यार वाला, लव वाला। तो जगजीत सिंह जी को अगर आपका गाना मिलता आप उनसे गवाते, तो उन्होंने तो अपने अंदाज में गाना था। पहले शक्ल बना ले थोड़ी सर, ये चश्मा देंगे प्लीज, थैंक यू सो मच। शुरू कैसे था दुनिया? आ तो गए वैसे सारे। ए दुनिया पित्तल दी, क्या बात, बेबी ढोल में सोने दी, ए दुनिया पित्तल दी, पित्तल दी, बेबी डोल। एक बड़क भी मारूंगा, खुशी का मौका है पंजाबी। डुरा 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 आप तो सेकंड गाना बना लिया, आपसे डर लगता है, मुझे लगता है इसका तीसरा वर्षन अभी। क्या बोल रहे हैं, ब्लेसिंग साथ में ही है, अभी स्पेशल नहीं आ रही, जब से मिले तब से साथ में चल रही है। किताब को ब्लेसिंग देनी लाइफ में कि जो इनकी फीलिंग है वो सब तक पहुँचे, और प्यार से कुछ नहीं होता मैं समझता हूँ, अंडरस्टैंडिंग से हो जाए। प्यार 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 को करता, लेकिन प्यार को अंडरस्टैंड करना पड़ता है, फिर रिश्ते आगे बढ़ते हैं। तो ये जो किताब है ना, लेकिन इनकी फीलिंग है, अगर दर्द नहीं होता तो किताब नहीं होती। तो जैसे उन्होंने बताया कि 7 साल पहले इन्होंने लिख दिया था, 25% बाकी था, वो हादसा अभी हुआ कि पहले हो चुका था, ऐसा पुराना, ये फीलिंग्स पुरानी है। फीलिंग पुरानी है, लेकिन ताए तेरे अक्षरों में इंग्लिश में लिखी गई है। हिंदी में क्यों नहीं लिखी बुक में? मेरे को इतना प्यार नहीं करते ना आपसे ही करते हैं इंग्लिश वालों से। सो आई कैन स्पीक इंग्लिश समटाइम, बाकी ये संभाल लेते हैं मेरी इंग्लिश को बीच में। मेरे को इंग्लिश की बड़ी तंगी थी, तो मैंने अपनी तंगी इंग्लिश की गानों में डालनी शुरू कर दी। अच्छा,
रिक्वेस्टा पाई ने परमिशन पाई ने जो भी था तो हिट होनी शुरू हो गई तो मेरी कमी पेशी पूरी हो गई तो मैंने जो बोलना था बोल दिया पन्ना पन्ना किताब तो खोल दी क्या बात है जी आपका एक गाना मैं जरूर बोलना चाहूँगा कि आपका गाना एक बड़ा हिट है बच्चे बच्चे की जुबान पे है वो गाना था तारे गिन गिन याद तेरी मैं दे जगा रहता नू सोचना था अखियां विचो गंदियां बरसाता नू ओ हो हो ये गाना इन्होंने लिखा था मेरे ख्याल में सैड सॉन्ग लिखा तो बाद में बन गया वो तो अगर वो सैड सॉन्ग होता तो ऐसे होना था तारे गिन गिन याद च तेरी मैं ते जगा रहता रोकना पावा हैड़िए गंदियां बरसाता नू ओ तो ये मतलब आपके गाने ये बड़े मैं आप बदनसीब भी हैं मेरे हिसाब से वो राइटर कितने फेमस होते हैं इन्होंने ये गाना लिखा ये गाना एक ही गाना होता तो उनका गाना बोल दें आपके क्या बोले हजारों लाखों गाने लिखे हैं तो इनका अपना नाम ही फेमस हो गया कुमार पाजी कुमार जी अभी रिसेंटली हमने गाना किया बीट रोज ओपेकॉन के साथ मैं चाहता हूँ उसकी चंद लेना आप गाइए उसमें एक एक फीलिंग है हमें पता नहीं था आप हमें इतना प्यार करते हैं एक्चुअली वो गाना बिल्कुल वो गाना बिल्कुल एप्ट है इस बुक के हिसाब से तो अगर कोई बोले कि इस बुक पे आपको कौन सा गाना याद आता है तो वही गाना जो कुमार पाजी ने लिखा है इधर सीडी लगा दे रही नेक्स्ट टाइम एसेंस ऑफ द स्टोरी लाइव सर इसके लिए तो लाइव ही गा के सुनाएंगे हम मेरे अलावा जान गए सब मुझ पे तू कितना मरदा है मुझे कैसे पता ना चला कि तू मैनू प्यार करदा है मुझे कैसे पता ना चला कि मेरा इंतजार करदा है। तो इस किताब के अंदर रिया और रेहान की जो स्टोरी है उसमें ऐसा कई बार हुआ है कि कभी रेहान को नहीं पता लग रहा कभी रिया को नहीं पता लग रहा इसलिए बाकी आगे की पिक्चर देखने के लिए बुक पड़ी है। इश्क वही है सदियों से हमारा पहली बार होता है हमारा दिल टूटता है हमें अलग सा लगता है सर वो इश्क सदियों से जिंदा रहता है जिसको पहली बार प्यार होता है उसके लिए नया जिसका पहली बार जुड़ता है उसके लिए नया सिर्फ लेकिन ये सदियों से ऐसे ही होता है ऐसे ही होता है रुचि ने किताब ली थी बस इश्क इश्क होता जी तेरे इश्क में लगाए हमने कितने चक्कर तेरे इश्क में लगाए हमने कितने चक्कर 71, 72, 73 ये जो इश्क नहीं आसान ये मतलब आप ही जिन्होंने किया हो वही लिख सकते हैं ये मतलब बहुत सुपर डुपर हिट हो ये बुक देख के आपको इंस्टॉलमेंट का भी कोई फिक्र नहीं होगा मैं पता क्यों क्योंकि आप लव में इतना खो जाएंगे आप चीज़ें नहीं लेंगे इंस्टॉलमेंट में आपको प्यार ही प्यार तो ये बड़े फिक्र खत्म हो जाएंगे आपके यहाँ पे जो तस्वीर है ये सब लिखने की जरूरत नहीं है सब रिवील कर रही है देखिए आप अगर ये पढ़ लें और इसको पढ़ लें चलो क्या बात मतलब ये पहले पोस्टर पूरी किताब लिखी हुई है इन्होंने इनको मिल गई है और ये वेट कर रहे हैं ये अब भी रुचि नहीं है हमारे अच्छा तोते उड़े हमने वैसे तोते उड़े ये हमारे से नीचे हैं ये फूल था यहाँ पे बंदा ये तोते हमने उड़ाए काम से प्यार से इन्होंने उड़ाए हैं काम से हमने उड़ाए ये तीन अन तीन एक कुमार है एक मनीमीत है गर्मीत है विद लव फोर्थ लव छोटा सा रखा है इन्होंने बाजी एक्चुअली रियल अंदर सीक्रेट ये है कि ये भी रुचिर है और ये भी रुचिर है अब ये मिस्ट्री क्या है जानने के लिए पढ़िए जी हाँ बहन भाइयों जी हाँ ऑल इंडिया रेडियो की तरफ से बिफोर यू गाइस गो हरमीत मैं इतना कहना चाहता हूँ रुचिर आई एम सो हैप्पी फॉर दिस एंड आई हैड वन सॉन्ग मेरा भी नया गाना है नागिन दास एंड दिस वाज जस्ट फॉर यू एंड योर बुक अंधेरी रातों में आ जा तू बाहों में तुझको मैं ले लूंगा बातों ही बातों में तू दूरी मिटा सामने आ मैं हूँ एक स्टार ये गाना है फार लिमिट्स के बाहर इसका कॉन्फिडेंस ये पूरी हिला देता ऑडियंस रुचि तेरा फ्लो करे ग्लो तेरा फ्लो करे ग्रो उसमें तुम कर लो आज नागिन डांस बॉय आई लव यू रुचि क्या बात ये गाना मैंने लिखा था कहां से उखले नागिन डांस नच और मेरा नया आ रहा है नागिन डांस इज अनदर वन यहां तो वॉर हो चुका है इनका गाना इन्होंने कॉपी करा है या किसने क्या करा है ये देखना पड़ेगा अगले एपिसोड में अगले एपिसोड में बेस्ट ऑफ लक ऑल द बेस्ट लव यू रुचि हमारी जिंदगी में रहो हम जो ना गए पे आपको और अपना आशीर्वाद हमारे पर बना के सर हां जरूर हाथ ऊपर विश यू ऑल द बेस्ट ब्रदर फ्यूचर में हमारे साथ भी थैंक यू गाइस थैंक यू सो मच रिचर्ड फॉर इनवाइटिंग अस ऑल थैंक यू हां भाई कम रिचर्ड वन फोर से चला दो पूरे फोर हां उस फर्स्ट क्लिक द रिचर्ड ला दिस कम बाबा हां लो ओके आगे मुझे ले लेंगे Thank you, love. Thank you, guys. Thank you.
थैंक यू. वन सेंटेंस में रुचिर को हम डिस्क्राइब करते हैं, ही इज फुल ऑन छोटा पैकेट बड़ा धमाका. दैट्स व्हाई आई वुड पुट इट. एंड बिकॉज फेब है, इट्स द सीजन ऑफ लव, सो आई एम वेरी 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 इंटरेस्टेड. एंड प्लस द फैक्ट दैट यू नो दिस इज समथिंग दैट्स रियल, दैट्स मोर इंट्रीगिंग टू वॉच इट, टू लाइक लिसन टू इट एंड रीड इट. सो आई एम वेरी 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 एक्साइटेड एंड कॉन्ग्रेचुलेशन. आई वुड लाइक टू करेक्ट वन थिंग. आई गेस सीजन ऑफ लव नेवर एंड्स. It's not only February, yeah. It's all the months. And to be very frank, I'm a huge book lover, especially the romance. And Ruchir, thank you so much. Because of you, I got to read such a beautiful book. Maine abhi padhi nahi hai, maine bas uska thoda synopsis padha hai, and I'm very intrigued to read it. So yes, it's gonna be amazing. First of all, congratulations, Ruchir. And जितना भी आपने लिखा है इसमें, ये हम पढ़ेंगे ज़रूर. दूसरा चीज़ कि आप जितने डिसिप्लिन्ड हो, आप जितना अपने काम से प्यार करते हो, आपने इस बुक लिखने के लिए 7 साल लगा दी, तो उसके लिए जितना प्यार करते हो और आप अपने मॉम से जितना प्यार करते हो, वो जो डिसिप्लिन है आपके पास, मॉम का जो प्यार है, जितना भी आपने सीखा है बियॉन्ड लव, तो वो सारी चीज़ आपने इसमें डाली. तो ऑल द बेस्ट, गॉड ब्लेस यू. इसके ऊपर है बुक थोड़ा सेकंड. इट्स आल्सो लव स्टोरी. उसका टाइटल है इट्स अगेन अ लव स्टोरी. वो भी यानी कि डिपेंड है कि मेरी बुक्स रियल लाइफ से इंस्पायर्ड रही. प्लीज बैठना मेरे साथ, मुझे बताओ स्टोरी. आई वुड लव टू नो. थैंक यू.